الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما انسان دنیا کے اندر آیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. دنیا کے اندر کوئی بھی چیز آئی ہے وہ کسی بھی شکل میں ہے. یہ مسجد بنی ہے, یہ کلین بچھا ہے اور ہم نے یہ ٹائل وغیرہ لگی, اس کا کوئی مقصد ہے آنے کا. کلین بچھا ہے تاکہ ہم نماز پڑھیں, صفائی ہو, ستھرائی ہو. مسجد بنی ہے تاکہ ہم یہاں آ کر نماز پڑھیں. یہ ٹیبل بنا ہے تاکہ ہم اس کے اوپر کوئی چیز رکھیں. یعنی ہر چیز کے آنے کا یہاں کوئی مقصد ہے. بغیر مقصد کے کوئی بھی چیز پیدا نہیں ہوئی. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. تمہارے آنے کا بھی کوئی مقصد ہے. انسان کے دنیا کے اندر آنے کے تین پیریڈ ہیں. پہلا پیریڈ بچپن, دوسرا جوانی, تیسرا بڑھاپا. یہ تین پیریڈ ہر انسان کو آتے ہیں جو زندگی بسر کرتا ہے اس دنیا کے اندر. یعنی یہ عموماً قاعدہ ہے کہ انسان کی زندگی تین صفحوں کے اوپر مشتمل ہے. پہلا صفحہ وہ بچپن, دوسرا لڑکپن, تیسرا بڑھاپا. یہ جوانی کتنی امپورٹنٹ ہے, آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ بھی یہی ہے. اور یہ جوانی سب سے زیادہ امپورٹنٹ اور سب سے زیادہ اہم جو صفحہ ہے, جو گروہ ہے, وہ ہماری یوتھ ہے. سب سے زیادہ انسان یہ یوتھ کی اہمیت پہلے چیک کیجیے, اہمیت اس کی کتنی ہے یہ جانیے. یوتھ کی, جوانی کی اہمیت اتنی زیادہ ہے, اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر بھی ارشاد فرماتے ہیں اور یوتھ کو ہی کئی مقامات کے اوپر مخاطب کرتے ہیں. سورہ روم کے اندر آیت نمبر 54 کے اندر اللہ تعالیٰ سورہ روم کے اندر بھی ان یوتھ کو ہٹ کر رہے ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان اتنی دیر تک لا تزول قدم عبد یوم القیامہ, انسان ہل نہیں سکے گا, اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا, آگے پیچھے قدم نہیں کر سکے گا جب تک پانچ سوالوں کا جواب نہ دے لے. پانچ سوال کون سے ہیں؟ فرمایا پہلا سوال انسان کو کیا جائے گا, وہ کون سا سوال ہوگا کہ تم نے اپنی زندگی بسر کی, ساری عمر بسر کی, کہاں بسر کی ہے, کہاں صرف کی ہے تم نے, کہاں لگا کے لگائے ہو, میری نافرمانی کی ہے یا میری فرما برداری کے اندر گزاری ہے. عمر کے اندر جوانی بھی آ گئی, بچپن بھی آ گیا, بڑھاپا بھی آ گیا. اور آگے دوسرا سوال اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں, فرمایا تم نے اپنی جوانی کہاں صرف کی ہے. کتنی امپورٹنٹ ہوئی جوانی, یعنی جوانی کے بارے میں الگ سے سوال ہے, الگ سے پوچھا جائے گا کہ میں نے تجھے 10 سال کا عرصہ دیا, 15 سال کا وہ جوانی والا عرصہ دیا, کہاں بسر کر کے آئے, کیسی زندگی گزاری ہے تم نے, میری نافرمانی کرتے رہے ہو, میرے کہنے کو ماننا, میرے فرامین کو ماننا, میرے نبی کی اطاعت کی نہیں کی, کہاں بسر کر کے آئے ہو, کیسی لائف گزار کے آئے ہو, پوچھا جائے گا. مایا ہل نہیں سکے گا انسان, اس کو وہاں جواب دینے پڑیں گے. اگر جھوٹ بولنے کی کوشش کرے گا تو مایا اس کی زبان کے اوپر مہر لگا دی جائے گی, اس کے ہاتھ اور پاؤں بول بول کر کہیں گے اللہ اس نے یہ گناہ کیا تھا, یہ غلطی کی تھی, ادھر گیا تھا, مجھے لے کر یہاں گیا تھا, تو وہ ادھر گواہی دیں گے. حتیٰ کہ فرمایا ہاتھ بھی بولیں گے, ہاتھوں کی انگلیاں بھی بول بول کریں گی, اور پھر وہ زمین بھی گواہی دے گی اللہ اس نے یہاں یہ گناہ کیا تھا, یہ غلطی کی تھی. ہر چیز فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى, ہر چیز واضح ہو جائے گی, ہر چیز واضح ہو جائے گی. انسان باغ نہیں سکے گا وہاں سے. کتنی امپورٹنٹ ہوئی جوانی. اور دوسرے نمبر پہ
हाँ हमारी अकली दलील, हमारे यहाँ छोटों को बात क्यों नहीं बताई जाती, अभी बड़ा हो जाए, जवान हो जाए, थोड़ा जवानी की तरफ आ जाए, फिर इसको विरासत क्यों तकसीम नहीं कही जाती, क्यों थोड़ा जवान हो जाए, यतीमों को माल क्यों नहीं दिया जाता, थोड़ा जवान हो जाए, संभल जाए, कितनी इंपॉर्टेंट हुई अकली लिहाज से भी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के लिहाज से भी। और दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबतु युज़िल्लुहुमुल्लाह फी ज़िल्लि यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु। सारे लोग उधर जमा होंगे और कोई अपनी गलतियों कोताहियों की वजह से कोई घुटनों तक डूब रहा होगा, कोई कंधों तक डूब रहा होगा, कोई गोते खा रहा होगा, पसीना। फरमाया अगर कश्ती चलाना चाहो तो कश्ती भी चल जाएगी, इतना ज़्यादा इंसान को पसीना आएगा इतने ज़्यादा गुनाहों की वजह से। फरमाया कश्ती भी चलाना चाहोगे तो कश्ती भी चल जाएगी। फरमाया ये आज करोड़ों की मुसाफत के ऊपर सूरज है, फरमाया ये सूरज एक मील की मुसाफत के भी हो जाएगा। तो फिर इंसान के ऊपर जब सूरज इतनी मुसाफत पे होगा तो इंसान दौड़ने की कोशिश करेगा, दौड़ नहीं सकेगा। तो फरमाया उस वक़्त अल्लाह ताला एक बंदे को, सात ऐसे बंदे होंगे जिनको, जिनमें से एक वो है जवान। फरमाया अल्लाह ताला उसको अपने अर्श का साया था फरमाएंगे। फरमाया अल इमामुल आदिल, ये अलग से टॉपिक है, इसके ऊपर बाद में बात होगी फिर कभी। आगे क्या फरमाया वशाबुन नशाफी इबादत रब्बी, जिसने अपनी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजारी होगी। कितनी इंपॉर्टेंट हुई जवानी, यानी सबसे पहले जो सवाल किए जाएंगे उनमें से भी एक जवानी, अकली लिहाज से भी एक जवानी, और फरमाया जिसको साया नसीब होगा वो भी जवान होगा। आगे हदीस सुनिए, फरमाया जन्नत के अंदर जो दाखिल होंगे वो भी जवान होंगे। जवानी की हालत में अगरचे बूढ़ा फौत हुआ है लेकिन उधर जवान ही जाएगा। कितनी इंपॉर्टेंट हुई जवानी। फरमाया कि इंसान को सवाल किए जाएंगे, पूछा जाएगा, जवाब देना पड़ेगा वहाँ। आज हमारी सोसाइटी के अंदर, हमारे माशरे के अंदर नज़र दुराई जाए तो हम किस तरफ जा रहे हैं, किस तरफ जाए, वेयर आर आवर यंग पीपल गोइंग, किस तरफ, कौन सी सिम्मत है हमारी, किस तरफ लेकर हम जा रहे हैं अपने आप को, हमें सिम्मत का ही नहीं पता, हमें सिम्मत का ही नहीं पता। और मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज फॉर यूथ, अपनी यूथ को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अपनी लाइफ के अंदर, अपनी ज़िंदगी के अंदर अगर आप जवान हैं, और जो एज अ फादर, एज अ टीचर, एज अ पेरेंट्स हैं, मैं उनको भी कहना चाहूँगा कि अपनी औलादों को किस्सा यूसुफ का मुताला करवाइए, किस्सा यूसुफ की स्टडी करवाइए उनको, कि किस्सा यूसुफ आज हमारी जवानियाँ बर्बाद हो गई। क्यों बर्बाद हो गई, कोई कॉलेज के अंदर है, कोई यूनिवर्सिटीज के अंदर है, जाएं, मैं खुद भी जाता हूँ, मैं कभी नहीं मना करता, जाएं, लेकिन सबसे ज़्यादा लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, हमारे लिए आइडियल नमूना एक ही ज़िंदगी है, वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया कि तुम्हारे लिए आइडियल भी वो, नमूना भी वो, तो सबसे पहले आइए, सबसे पहले अपने घर से शुरुआत करते हैं, ना कि सफ में खड़े हुए साथ वाले को बदलें, ना कि हमसाए को बदलें, ना कि अपने फ्रेंड्स को बदलें, नहीं, अपने नफ्स को बदलिए। 6 फुट का जिस्म तो बदल नहीं सकता, पाकिस्तान को बदल रहा है, 6 फुट के जिस्म को नहीं बदल सकता, अपनी सोसाइटी बदल रहा है, 6 फुट का जिस्म नहीं बदल सकता, अपनी गली को बदल रहा है, कैसे पॉसिबल ही नहीं है, ये मुमकिन ही नहीं है। ये आपको सबसे पहले रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबूवत वहाँ से शुरू हुई थी ना, दीन वहाँ से हम तक आया, तो सबसे पहला पैगाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा खतीजा रजी अल्लाह तआला को दिया था। सैयदा खतीजा, घर से शुरुआत हुई थी, आइडियल खुद थे, नमूना खुद पेश किया लोगों के सामने, फिर जब नमूना पेश किया तो फिर सारे सहाबा इकराम ने उसको अपनाया भी था। आज हम दूसरों को बदल रहे हैं, आइए आइए अपनी जवानी को, अपनी जवानी को अल्लाह की तरफ लेकर आइए, अल्लाह की तरफ।
ये आप जितने मर्जी कहें वो क़यामत का दिन होगा। तो आज हम कितनी हमारी फ्रेंडशिप है और हम अपने साथी को इतना गहरा समझते हैं, इतना गहरा समझते हैं, हम कहते हैं वो कभी जुदा ही नहीं होगा हमसे, कितनी बड़ी बात है। और हम हर बात हर राज उसके साथ शेयर करते हैं, क्यों कि ये मेरा दोस्त है, मेरा फ्रेंड है। तो अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाते हैं, ये तुम्हारी यारियाँ अपनी जगह, ये तुम्हारी दोस्तियाँ फ्रेंडशिप अपनी जगह। फरमाया यौम यफिरुल मरु मिन अखी, वहाँ तो आपका भाई भी काम नहीं आएगा। तुम साथी की बात करते हो, तुम फ्रेंड की बात करते हो, तुम अपने साथ फिरने जो चल फिर रहे हो उनकी बात करते हो। फरमाया उधर तो यौम यफिरुल मरु मिन अखी, वहाँ तो सगा भाई नहीं काम आएगा। आगे क्या फरमाया, सगा भाई कितनी मेहनत करता है अपने भाई के लिए। और आगे क्या फरमाया, व उम्मी ही व अभी, कितनी माँ मोहब्बत करती है अपने बेटे से, अपनी बेटी से कितनी मोहब्बत करती है, कितना उसको प्यार होता है अपने लिए। आज हम लेक्चर दे रहे होते हैं माँ बाप की शान के ऊपर, फरमाया कि आज इधर तो तुम उनके लिए बहुत कुछ करते हो, क़यामत का दिन होगा इनसे एक नेकी भी मांगोगे नेकी भी नहीं देंगे, एक नेकी। प्यार दूर की बात, मोहब्बत दूर की बात, एक नेकी मांगोगे वो नेकी भी नहीं देंगे। आज हम कौन सी बात करते हैं? तो आइए आइए, थोड़े काफ़ी अर्सा पहले, 6 साल पहले यूके के अंदर या उन्हीं मगरब कंट्रीज में से एक मुल्क था जहाँ सैलाब आया। होता क्या है कि एक छोटा सा बच्चा वो जा रहा है और मछलियाँ जो है ना समंदर से बाढ़ आई हुई थी, वो मछलियाँ ना उसके अंदर फेंक रहा था, एक एक करके ना ऐसे फेंक रहा था। साथ से कोई स्कॉलर वगैरह गुजरे तो कहने लगा कि बच्चे को मुखातिब करके कहने लगे कि इन सब को फेंक लोगे उसके अंदर समंदर के अंदर? तो उसका आगे से क्या जवाब था, कहने लगा इन सब को फेंक तो नहीं सकता लेकिन आई कैन मेक अ डिफरेंस फॉर वन फिश। माया अगर मैं सबको फेंक तो नहीं सकता लेकिन एक की ज़िंदगी ज़रूर बदल सकता हूँ, एक को बचा सकता हूँ, जिसको फेंक रहा हूँ उसको बचा सकता हूँ, सबको तो नहीं फेंक सकता। तो आइए सबसे पहले अपने घर से शुरुआत कीजिए, सबसे पहले। और क्या सहाबा इकराम के इमोशंस नहीं थे, उनके जज्बात नहीं थे, वो जवान नहीं थे? जनाब बिलाल रज़ी अल्लाह तआला क्या जवान नहीं थे, उनके जज्बात नहीं थे? आज हमारी यूथ किस तरफ जा रही है, हम किस तरफ लेकर जा रहे हैं अपने आप को? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा सहाबी चलता ज़मीन पे है, कदमों की आवाज़ जन्नत में सुनाई देती है, क्या उनके जज्बात नहीं थे? थे जज्बात, लेकिन उन्होंने अपने दिल के अंदर अल्लाह के डर को रखा था। जनाब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सारा माजरा आप जानते हैं, उसका मुताला उसकी स्टडी कीजिए, अपनी औलादों को करवाइए सारा कुछ। भाइयों ने भी सबसे ज़्यादा प्यार मोहब्बत करने वाले भाई होते हैं, तो उन भाइयों ने कुएं के अंदर फेंका, कुएं से निकले, बाजार मंडियों के अंदर बिके, फिर वो बादशाह के घर के अंदर गए, फिर उस औरत ने बुराई की दावत दी, फिर वो दरवाजे भी बंद थे, कानून भी उसके हाथ का था, फौज भी उसकी थी, आर्मी भी उसकी थी, पुलिस भी उसकी थी, कानून भी उसका था, अदालत भी उसकी थी, बादशाह भी उसके घर वाला था, और दरवाजे भी बंद हैं, कोई देख भी नहीं रहा, कोई नहीं देख रहा, दरवाजे बंद, ना सोसाइटी देखने वाली, ना कोई साथी देखने वाला, ना कोई उसका रिश्तेदार देखने वाला, कोई भी नहीं है। तो क्या कहा है तलक, बुराई की दावत दी? मैं स्पेशली अपनी यूथ को कहना चाहूँगा, तो बुराई की दावत मिली, दी दावत, तो आगे से जवान थे, जज्बात थे, सारा कुछ था, खूबसूरत भी थे। फरमाया दुनिया का आधा हुसन ही अल्लाह ताला ने यूसुफ को दे दिया, खूबसूरत भी थे। तो क्या फरमाया, काला माज़ल्ला, कोई नहीं देख रहा, मैं जानता हूँ, कानून तेरे हाथ का है मैं जानता हूँ, पुलिस तेरी अपनी है मैं जानता हूँ, थाने तेरे अपने हैं मैं जानता हूँ, अदालत तेरी अपनी है मैं जानता हूँ, बादशाह तेरे घर वाला है जानता हूँ, लेकिन रब देख रहा है,
अल्लाह देख रहा है मुझे, उससे बड़ा को इन्ना बदश रब्बी का लशीद, अगर यहाँ पकड़ आ गई तो मैं बच नहीं पाऊँगा। आज हमारी तन्हाइयाँ तो देखिए, आज अपनी तन्हाई तो देखिए, जलवत में तो सब नेक हैं, लोगों के सामने तो सब नेक हैं। वली उसको कहते हैं जिसकी खलवत पाक हो, वली उसका नाम है। अच्छा वो है जिसकी खलवत पाक है, जिसका मोबाइल पाक है, जिसकी पॉकेट पाक है, वो है। आज हम किस तरफ जा रहे हैं, आज हमारी तन्हाइयाँ, अगर हम में से कोई होता, उसके सामने एक औरत होती और वो बादशाह होती, तो हमारे जज्बात क्या होते, कभी गौर किया आपने? कुरान तो पढ़ते जाते हैं और रमज़ान के अंदर पूरा कुरान भी ख़त्म होता है, कभी गौर ही नहीं किया हमने, कभी सोचा ही नहीं है। क्या कह रहा है जिसकी सही यूसुफ हमें क्या दरस दे रहा है, हमारी सारी जिंदगियां, हमारी सारी सोसाइटी बदल कर सकता है एक ईसा यूसुफ। पढ़िए तो सही, उसकी स्टडी तो कीजिए, उसको पढ़ कर तो देखिए, उसको उसके ऊपर गौर व फिक्र तो करिए कीजिए। ये हमारे लिए है कुरान, हम नाम के मुसलमान हैं, हमारे पाकिस्तान के अंदर अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, बुनियल इस्लाम अला खमसिन शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद अब्दुहु व रसूल व इकामिस सलाह व इताइज़ ज़का व सौमी रमजान व हज्जिल बैत। कितने रुकन हैं इस्लाम के, सब बोलिए कितने रुकन हैं, पाँच, पाँच रुकन हैं। तो हमारे पाकिस्तान के कितने रुकन हैं, वो कभी सोचा? कलमा तो सब ने पढ़ लिया, एक रुकन पूरा हो गया, तो दूसरा बाप भला क्या कहता है अपनी औलाद को, वो क्या कहता है? वो कहता है औरत हो, पैसा हो, गाड़ी हो, गढ़ हो, चार रुकन पूरे हो गए। हमारी ये हालत है। इस्लाम क्या कह रहा है, व इकामिस सला व इताइ ज़का व सौमि रमज़ान व हज्जिल बैत। तो हम क्या कह रहे हैं, गाड़ी, पैसा, घर, औरत, ये रुकन है हमारे। क्या मोहब्बत हमें, क्या उल्फत है हमें, आशिक रसूल, मुहिब्बे रसूल के नारे लाने वाले, और कहने लगे, कहने वाले कि हम गुस्ताखे रसूल की गर्दन को तान से जुदा कर देंगे। सबसे ज्यादा गुस्ताख तो तुम हो, जिसके सामने कुरान भी मौजूद है, हदीस भी मौजूद है, लेकिन कभी पढ़ी नहीं है। कितने बड़े गुस्ताख हैं, कभी सोचा ही नहीं हमने, कभी सोचा ही नहीं हमने, गौर ही नहीं किया हमने। और जहां तुम बैठे होते हो खुदाड़ा, अगर यूनिवर्सिटी के अंदर हो, कॉलेज के अंदर हो, यहाँ स्कूल के अंदर हो, यहाँ बैठे हो, कहीं भी बैठे हो, चौक के अंदर, चुरस्ते के अंदर बैठे हो, खुदाड़ा इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखना कि यहाँ जहाँ भी तुम बैठे होते हो, जिस सीट पे तुम बैठे होते हो, तुम अकेले नहीं बैठे, तुम अकेले नहीं बैठे, तुम्हारे साथ तुम्हारे वालिदैन की उम्मीदें बैठी हुई हैं, तुम्हारे साथ तुम्हारे वालिदैन बड़ा बड़ा सोच कर बैठे हुए हैं तेरे बारे में। कभी सोचा ही नहीं हमने, कभी गौर ही नहीं किया। हमारे वालिदैन को मारने के लिए बंदूक की ज़रूरत नहीं है, वालिदैन को मारने के लिए चाकू तलवार की ज़रूरत नहीं है, पिस्टल की ज़रूरत नहीं है। हमारी हरकतें हमारे वालिदैन को मार देती हैं। अगर हमारे वालिदैन हमारी हरकत और सकनात को देख लें, अल्लाह की कसम बेहोश हो जाए, जैसी हम हरकतें करते हैं, जैसी हमारी खलबत होती है। कभी गौर ही नहीं किया हमने, हम अपने वालिदैन को धोखा दे रहे होते हैं। फिर इज़्ज़त लैंग्वेज या फादर, कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं हम अपने फादर के साथ? हमारी बॉडी बड़ी हो गई, हमारे बाजू बड़े हो गए, हमारी टांगे बड़ी हो गई, हमारा कद बड़ा हो गया, आज बकवास करते हो वालिदैन के साथ, आज वालिदैन के साथ उल्टा सीधा बोलते हो। तुम्हारी बॉडी क्या बढ़ गई, तुमने अपने वालिदैन का वकार ही गुम कर लिया। एक वालिदैन के साथ कभी सोचना, आपके वालिदैन के आपके साथ आप अकेले नहीं बैठे, आप अकेले नहीं हैं। इस सीट के ऊपर अगर बैठा हूं तो वालिदैन की दुआएं हैं। आप सामने बैठे हैं, आप किसी सीट पर जाकर बैठते हैं, अकेले नहीं हैं। आपके साथ आपके वालिदैन की दुआएं हैं, आपके साथ आपके वालिदैन की मोहब्बत है, आपके साथ आपके वालिदैन की मेहनत है। ना रोंदिए उनको, वालिदैन ने मर जाना है, सब ने मर जाना है, सब ने चले जाना है। हर इंसान फानी है, किसी की बका नहीं है, हर एक ने मर जाना है, चले जाना है। लेकिन खुदाड़ा अपनी हरकतों सकनात से अपने वालिदैन को जिंदा जिंदा ना मारिए,
जिंदा जिंदा दफन कर रहे हैं आप अपने वालिदैन को दुनिया के अंदर।